स्वागत है आपका इस वीडियो में। मुझे ये बिल्कुल फ्री में मिला है, आप भी ले सकते हो। कैसे फ्री में मिलेगा और कहाँ से मिलेगा, जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो फटाफट करते हैं वीडियो को स्टार्ट और इसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। ये देखो, ये पैकेट पैकिंग और साथ में इसमें ये देखते हैं क्या है। ये है बिल, जीएसटी के साथ ये है बिल। तो इसको रखते हैं साइड में और बॉक्स में क्या क्या है खोल के देखते हैं। वो दिखने में तो मस्त लग रहे हैं, निकाल के देखते हैं अभी कैसे हैं। ये देखो, एक और ये एक दूसरा है। 2 पीस मैंने मंगाए थे, तो अभी इसको खोल के देखते हैं बॉक्स में और क्या है। इसमें मिला है 200 रुपये का कैशबैक, 200 रुपये का कूपन मिला है, तो इसको हम रिडीम करेंगे। ये तो बिल्कुल फ्री वाली चीज़ हुई। जैसे कि इसका मैं लास्ट में तुमको एमआरपी बताऊंगा, 200 रुपये से कम ही है, उसके ऊपर और 200 रुपये का कैशबैक मिला है। तो इसको रख देते हैं साइड में और फटाफट खोल के देखते हैं। इसका स्टेपलर हटाएंगे साइड से, इसको आराम से हटाना, पिन को हाथ में चुभ सकते हैं, तो इसको सेफ्टी से पूरा निकालें ताकि कहीं पर आपको लगे ना पिन। तो इसको निकाल लेते हैं। अगर आप लंबी राइडिंग करते हो तो ये आपको बहुत काम आएगा। तो पिन को रख देता हूँ साइड में। फटाफट एक पिन को निकाल के देखते हैं इसका फिनिशिंग लुक और क्वालिटी कैसा है। अगर आपको भी मंगाना रहेगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप खरीद सकते हो। ये देखो, दिखने में एकदम मस्त और ये यूनिवर्सल है, कोई भी बाइक में आसानी से लग जाएगा। आपके पास स्कूटी हो या कोई भी बाइक हो तो आप उसमें ये लगा सकते हो। ये यूनिवर्सल है, कोई भी बाइक में लग जाएगा। तो ये देख सकते हो, इसकी फिनिशिंग एकदम बढ़िया लग रही है। इसको कैसे लगाना है और कैसे यूज करना है, इसका मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, उस वीडियो को ज़रूर देखना। तो इस वीडियो में खाली इतना ही, इसको अनबॉक्सिंग में ये एक दूसरा मेरे पास है। तो अगली वीडियो ज़रूर देखना, उसमें इसका पूरा मैं डिटेल में बता दूंगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं अगले